तो इसको कंटेनर को फिर सील कर दिया जाता है और इसके अंदर एक पाइप लगा के उसका दूसरा हिस्सा साइलेंसर के अंदर डाल दिया जाता है और यहाँ से जो ये वायर आ रही हैं इनको इसी तरह से मल्टीमीटर के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है और इसको DC मिलीवोल्ट के अंदर इसको सेट करके हम इसको ग्राफिकल मोड में जब ले जाते हैं तो ये ग्राफ जनरेट कर रहा है और हमें इसका वोल्टेज देंगे। अगर आप मैं इसको फॉर एग्जांपल अगर मैं साउंड के साथ करूं, ये देखेंगे आप कि इसकी वोल्टेज की वैल्यू में कितना फ़र्क आ रहा है। ये काफ़ी सेंसिटिव होता है। ये आपको इसकी वेव फॉर्म नज़र आ रही होगी, तो यही वेव फॉर्म बेसिकली इसके जनरेट करती है, एक वेवफॉर्म बनाती है जब हम इसको साइलेंसर के अंदर एक पाइप को रखते हैं और दूसरी साइड पे उस पाइप का सिरा इस सेंसर के ऊपर आ जाता है इनक्लोज होके और हमें मिल जाता है। तो ये एक इसको जनरली एग्जॉस्ट पल्स